वेलकम बैक टू माय मिनी व्लॉग। तो आप लोग कैसे हो? फॉलो फाइन। तो आज मैं आपके लिए मिनी व्लॉग लेके आई हूँ। तो ये देखो कितनी सारी चिड़िया आई हैं, वो भी सुबह सुबह। और वो देखो वहाँ पे हैंडल पे बैठी हुई थी स्कूटी की। और यहाँ पे देखो कितनी सारी चिड़िया खा रही हैं रोटी रोटी, ला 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 ला, ची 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 खाए जा रही हैं। कितनी सारी चिड़िया हैं। देखो। और एक तो यहाँ पे भी छोटी सी चिड़िया, कहीं पीछू तो नहीं है, ऐसी लगता है मुझे। फिर मैंने ना एक गेम खेला, अरे अरे मैं तो गिर गई। सॉरी। चलो मैं फिर से करती हूँ। आज मैं ना ये बॉटल को फिर से करूँगी। तो चलो स्टार्ट करते हैं। ठट ठट ठट, गिर गई। फिर से गिर गई, फिर से ये यस कर दिया ना मैंने। अब एक और बार करूँगी। ओह नो यार। फिर से ये दूसरी बार मैंने कर दिया। अब तीसरी बार। ये दूसरी बारी में ही कर दिया। यस वेरी गुड। चलो मैं दूसरा बार मतलब चौथी बार नहीं करती हूँ। और मुझे गेम खेलने में बड़ा मज़ा आया। अरे यार मैं तो फिर गिर गई। और फिर मैंने शाम को पूजा करी भगवान जी की। आपको पता है आज क्या है? नहीं आज तो कुछ नहीं है। हाँ आज कुछ नहीं है, कल था। जबकि कल पता है क्या था? कल राधा अष्टमी थी। तो विश यू अ वेरी हैप्पी राधा अष्टमी। बिलेटेड हैप्पी वो राधा अष्टमी। ओके। और यहाँ पे मैंने घंटी बजा दी है। और यहाँ पे भगवान जी को भी आरती कर दी। और यहाँ पे और भगवान जी को भी आरती कर दी यहाँ पे। और लक्ष्मी जी को भी। और आप भी ले लो यहाँ पे आरती। ये लो 1 2 3 ले लो जल्दी से। ओके। तो मैंने अपनी मनोकामनाएं पूरी कर ली। मेरा तो बस एक ही वो है, प्लीज़ मेरे सब्सक्राइबर्स बढ़ा दो 1 मिलियन प्लीज़। हाँ चलो फिर बाय बाय। और फ्रेंड्स मैं ना आपको एक क्यूट सी चीज़ दिखाना तो भूल ही गई। ये देखो कितनी क्यूट चिड़िया हैं। और यहाँ पे ना लोट पोट खेल रही हैं। ये देखो मिट्टी में। हाँ कितनी क्यूट है। ये देखो 3 बर्ड्स खेल रहे। नहीं 4। एक वहाँ पे झाड़ी में छुपी हुई है। एक और आ गई 5 6। और देखो कैसे खेल रही है, कितनी क्यूट है। हाँ आपने देखी है कभी ऐसे खेलते हुए? मैंने तो पहली बार देखी है। ये देखो कितनी क्यूट है। वाओ। 苦くて黒い飲み物なんだ小さくキラリときめいて